अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर, मैं हूं मोहम्मद उवैस और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक मोटर रिपेयर 007। आज की ये वीडियो बनाने का मकसद है कि आपको एसी-डीसी कन्वर्टिंग के बारे में और एसी-डीसी फैन कन्वर्ट करने वाले सामान के मुतालिक मैं आपको मुकम्मल डिटेल देने जा रहा हूं कि एसी-डीसी फैन जो पुराना हमारा फैन है, सीलिंग फैन जो 1995 से चल रहे हैं, सन 2000 से चल रहे हैं, 2005 से चल रहे हैं, कोई भी फैन है सीलिंग फैन, हम आपको इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल देंगे कि आप अपने पुराने फैन को एसी-डीसी में तब्दील कर सकते हैं। जो कि पहले मॉडल वाला फैन 75 वाट का होता है। अब हम आपको जो कन्वर्टिंग किट देंगे वो आपका फैन लेके आएगी 30 वाट पे। डायरेक्टली आपका फैन 30 वाट का हो जाएगा और बिल्कुल निहायत ही कम खर्चे में। आपको डिटेल देने का और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप दोस्तों को पता चल सके कि एसी-डीसी किट लगती कैसे है और आपने खरीदनी कहाँ से है और कौन सी किट आपने लेनी है, कौन सा कार्ड आपने लेना है, इस बारे में मुकम्मल मैं आपको डिटेल देने जा रहा हूँ। आप दोस्तों ने इस वीडियो के साथ रहना है ताकि आप दोस्तों को पता चल सके कि कितना ही मुनासिब रेट होता है इस किट का, फायदे होते हैं, कितना ज़्यादा ये फ़ायदा देती है और रेट भी बिल्कुल कम है। 10,000 वाला फैन जो है आप सिर्फ तकरीबन 2,250 रुपये में बना सकते हैं इस वीडियो की मदद से। तो बस बात यह है कि आप दोस्तों ने इस वीडियो को एंड तक देखना है। तो देर किए बिना वीडियो को करते हैं शुरू। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर हमारा चैनल इलेक्ट्रिक मोटर रिपेयर 007 अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि तमाम इलेक्ट्रिक मोटर रिपेयर की इंफॉर्मेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द और बआसानी पहुँचती है। तो जी तो व्यूअर, बात हम करने लगे थे कि इस एसी-डीसी सामान आपको कौन सा खरीदना है। पुराने फैन को एसी-डीसी में तब्दील करने के लिए आपको सबसे पहले जो सामान चाहिए होता है वो आपको चाहिए होता है ये कड़ा, जो कि एसी-डीसी में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास होना 100 क्या 102% ज़रूरी है। ये कड़ा आपके पास होना चाहिए। इससे बाद आपके पास ये होना चाहिए जो मैग्नेटेड कड़ा होता है, ये भी आपके पास मौजूद होना चाहिए। इसके साथ जो प्रोवाइड करते हैं ये कार्ड प्रोवाइड करते हैं। और अब हम बात करते हैं इसकी क्वालिटी की। क्वालिटी में सिर्फ फ़र्क और नहीं होता, ये कॉपर में होता है जो कड़ा भी होता है और ये जो इसके साथ मैग्नेटेड कड़ा होता है, ये दोनों चीज़ें एक क्वालिटी की होती हैं। तार इसमें डबल नंबर 23 इस्तेमाल किया जाता है। स्पीड इसकी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। जो क्वालिटी पे बात करते हैं, एक हम दे रहे हैं, एक मैं आपको बाय द वे बात बता देता हूँ कि एक कड़ा हम दे रहे हैं आपको 2800 रुपये में, एक हम दे रहे हैं आपको 3300 रुपये में, एक दे रहे हैं 3500 रुपये में। अब रेट का जहाँ पे फ़र्क आता है मैं वो आपको बताने लगा हूँ कि रेट का फ़र्क किस जगह पे आता है। फ़र्क हमारा आ जाता है इस कार्ड पे, इसकी क्वालिटी पे। अब मैं आपको एक चीज़ पॉइंट बाई पॉइंट बताऊंगा इंशाल्लाह कि ये चेक करें, इसमें ये वाईफाई सेंसर लगा हुआ है, ये चेक करें। और ये वाईफाई सेंसर होता है जो कि आप एक कमरे में फ़ैन लगा है, आप दूसरे कमरे में भी बैठे हैं तो आप फ़ैन को इस रिमोट की मदद से ऑफ कर सकते हैं। और ये जो इसका रिमोट है ये स्क्रीन वाला रिमोट है। यहाँ पे आपको स्पीड का भी पता चलता है। अगर आप अपने फ़ैन को टाइमर पे लगाते हैं तो आपको पता चल जाता है कि आपका फ़ैन 1 हॉर्स के बाद ऑफ हो जाएगा, 2 हॉर्स के बाद ऑफ हो जाएगा, 5 हॉर्स तक आप इसको ऑन ऑफ करवा सकते हैं डायरेक्टली। जो इसमें फंक्शन है, ऑफ करते हैं स्क्रीन पे आ जाता है कि फ़ैन आपका ऑफ हो चुका है। तो दूसरा कार्ड जो 2800 रुपये में हम प्रोवाइड कर रहे हैं वो ये हमारे पास किट है। और इसका सेंसर भी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके साथ कौन सा सेंसर होता है। ये चेक करें, इसके साथ लगा होता है मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल लोकल सेंसर जो हम पहली टेक्नोलॉजी कहते हैं। और ये हमारी है न्यू टेक्नोलॉजी। ये वाईफाई सेंसर है और ये सादा सेंसर है। ये जो वाईफाई सेंसर है इसके साथ हमारा जो रिमोट है ये स्क्रीन वाला है। और ये जो हमारे पास सादे सेंसर वाला कार्ड है इसके साथ हमारा रिमोट बिल्कुल सादा है। इस पे ना कोई स्क्रीन है ना कोई, यानी कि कोई ऐसा सिस्टम है। एक इशारा यहाँ पे दिया हुआ है, जब आप ऑफ वाले बटन को प्रेस करते हैं तो ये ब्लिंकिंग करता है, स्पीड 1 पे करते हैं ये ब्लिंकिंग करता है, 2 पे करते हैं ब्लिंकिंग करता है। सिर्फ इसमें ये फंक्शन है। और ये जो रिमोट है इसके ऊपर मुकम्मल डिटेल साथ लिखी हुई आती है कि स्मार्ट पे किया है। तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि हमारा फैन स्मार्ट पे खड़ा है। अगर आपने ऑफ किया है तो यहाँ पे लिखा जाता है कि हमारा फैन ऑफ पे खड़ा है। तो अब बात करते हैं हम जनाब के इसके कड़े के मुतालिक। जो कड़ा आपने लेना है वो आपने लेना है जीपी कंपनी का। ये 24 का साइज है। जो सीलिंग फैन हमारा ज़्यादातर चल रहा है ये 24 का साइज चलता है। छोटा फैन जो होगा उसके लिए कड़ा आपको चाहिए होगा छोटा, 22 वाला कड़ा आपको चाहिए होगा। ये 24 वाला कड़ा है और ये फिक्सिंग भी बिल्कुल सेम जगह पे आ जाता है कि आपने, आज मेरा एक दोस्त था वो वीडियो पे कमेंट कर रहा था कि जो पुराने वाला कड़ा है वो निकालना कैसे है।
तो हम इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि आपको पॉइंट बाई पॉइंट वीडियो बना के दिखाते रहें, आप तक जो हमारे पास मालूमात है वो पहुंचाते रहें। तो इंशाल्लाह आप दोस्तों को मैं अब इसके रेट भी बता देता हूँ। छोटी सी बात, आखिरी बात है, वीडियो हमारी इख्तिताम की तरफ जा रही है, तो इधर करीब लेके आओ बच्चे के। ये जो एक किट हम आपको देंगे 2800 रुपये में, 2800 रुपये में हम आपको ये कोर, इसके साथ मैग्नेटेड कड़ा, ये कार्ड और ये रिमोट, ये हम आपको देंगे 2800 रुपये में। और अब हम बात कर लेते हैं, जो हम कह रहे हैं कि 3300 रुपये में देंगे। उसके साथ ये कड़ा होगा, ये कोर होगी, और ये वाईफाई वाला कार्ड होगा, और ये साथ स्क्रीन वाला रिमोट होगा। ये आपको मिलेगा 3300 रुपये में। डिलीवरी ऑल पाकिस्तान है, लेकिन डिलीवरी जो है वो चार्जेस जो भी आएंगे, जो आपका एरिया होगा वो आपने पे करनी है। जितनी भी आती है, यानी 300 रुपया डिलीवरी का होगा, 500 रुपया डिलीवरी का होगा, वो आपने पे करना है। तो इंशाल्लाह आपने अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। वीडियो आपको कैसी लगी है? वीडियो बनाने का मकसद होता है कि आप दोस्तों को फ़ायदा हो सके। तो इंशाल्लाह फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, अच्छी वीडियो में। उस टाइम तक दीजिए अपने प्यारे दोस्त मोहम्मद उवैस खान को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।